मैं नहीं रुक के दिखा रहा भाई मुझे खुद खौफ आ रहा है एक और कबर मैंने देखी थी मैं आगे की तरफ जा रहा हूँ यहाँ पे एक और कबर है बड़ी ही खौफनाक सी लग रही है पूरा का पूरा डोर ओपन है उसका बल्कि कबर भी ओपन है यार दिखाऊं क्या आप लोगों को चले देख लें आप लोग बैठ के पिक्चर लेंगे इसके साथ भाई वो कबर के ऊपर स्टैचू को बिठा दिया है और लोग पिक्चर्स ले रहे होते हैं ये इसका तो डोर भी ओपन है यार मैं मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हो रहा भाई मुझे वाकई में, में डर लग रहा है क्योंकि मुझे एक बंदा भी नहीं दिख रहा बहुत डर लग रहा है इस वक्त यार बड़ी अजीब सी स्मेल आ रही है यहाँ से मुझे बड़ी अजीब सी ये मैंने एक चीज फर्स्ट टाइम देखी कबर पर लगा हुआ क्यू आर कोड अब ये इसका क्या मतलब है भाई ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये अंडरटेकर का घर है ये नहीं ये जो अभी गई है अब यानी कि अगर आप उसकी शक्ल देख सकते मैं जूम कर रहा हूँ उसकी शक्ल पे इतना है कि यहाँ पे अगर कोई रात के वक्त आ जाए यार यहाँ पर मुझे बाकी में बहुत डर लग रहा है मैं जल्दी जल्दी यार ये क्या पड़ा हुआ है उसके बाद फिर अंदर बिल्ली बैठी हुई है भागो आगे भागो अस्सलाम वालेकुम उम्मीद है आप सब खैर से होंगे आज मैं आया हुआ हूँ कब्रिस्तान आप इसे ग्रेवयार्ड भी कह सकते हैं सिमिट्री भी कह सकते हैं फाइनल रेस्टिंग प्लेस भी कह सकते हैं जैसे भी आप इसको कहना चाहें कह सकते हैं और ये मैं आया हुआ हूँ दो वजहों से पहली वजह यह है कि हमें याद रखना चाहिए कि हमने एंड में कहाँ आना है हमारी आखिरत क्या है दुनिया की भाग जोड़ में हर कोई लगा हुआ है हर कोई लगा हुआ है जब से पैदा होता है बुढ़ापे तक भाग भाग में ही हुआ है इंसान कहता है मैं अब सेटल लूँगा मैं अब सेटल लूँगा लेकिन कभी सेटल ही नहीं होना पाता तो ये तो जी चीज चलता रहता है ज़िंदगी कब स्टार्ट होती है कब ख़त्म हो जाती है ये तो देखें इंसान अब इसमें क्या प्रिडिक्ट करे लेकिन प्रिडिक्ट ऐसे कर सकता है कि उसको पता होना चाहिए कि उसकी आखिरत उसने फाइनल रेस्ट कहाँ पे करना है इस दुनिया में अब मैं खड़ा हुआ आज साओ पोलो के वन ऑफ द लार्जेस्ट ग्रेवियार्ड में इसका नाम है से दो कौन सोलकाव आई होप मैंने इसको प्रोनाउंस सही किया हो पोर्चोगीज़ में और यह 1858 में यहाँ पर बनाया गया था और यहाँ पे बहुत सारे फेमस लोगों की जो ब्राज़ीलियंस हैं उनकी ये वहाँ यहाँ पे उनको दफनाया गया है तो मैं यहाँ से गुजर रहा था मैंने सोचा कि आप लोगों को ये भी एक्सपीरियंस कराया जाए कि यहाँ की कब्रें कैसी होती हैं पाकिस्तान इंडिया में कब्रें होती हैं यहाँ की कब्रें थोड़ी सी डिफरेंट होती हैं डिफरेंट इन अ वे कि आप लोग अगर देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है ना प्रॉपर एक तरीके से उसको डिज़ाइन किया हुआ यानी कि कुछ तो देखें कि छोटे छोटे से बनाए हुए घर कुछ फिर ये थोड़ी थोड़ी सी लंबी सी बिल्डिंग्स खड़ी की हुई हैं तो यहाँ पे कब्रों का जो निज़ाम है ना इसको बड़े डिफरेंट तरीके से इन्होंने डिज़ाइन किया हुआ है और मैंने सुना है मैंने सुना है मैं ऑफकोर्स कैमरे कैमरा ऑन है जो भी सामने आएगा आप लोगों को दिखाऊंगा मैंने सुना है कि यहाँ पे कुछ वाकयात हुए हैं अब इस वक्त तकरीबन शाम के पाँच बज रहे हैं मैं यहाँ पे आधे घंटे से ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करूँगा साढ़े पाँच से यहाँ पे फिर अंधेरा शुरू हो जाता है और इस वक्त हो रही है बारिश मैं यहाँ से गुजर रहा था तो मैंने सोचा वीडियो बना लेता हूँ लेकिन यहाँ पे मुझे अभी तक एक बंदा भी देखा सिर्फ एक केयर टेकर एंट्रेंस पर बैठी हुई थी वो देखिए मुझे उनसे मैंने ये अम्ब्रेला बोरो की है क्योंकि यहाँ पर हो रही है बारिश इस वक्त ब्राजील इज अ कंट्री पे मोस्टली इनकी पॉपुलेशन है और ये क्रिस्टन कब्रिस्तान है यहाँ पर कुछ मुस्लिम इस्लामिक कब्रिस्तान भी हैं इनशाला उनका भी भी विजिट करेंगे केयर टेकर से मैंने मालूम किया कि यहाँ पे कितनी कब्रें हैं वो कहती है यहाँ पे कुछ तकरीबन 1600 कब्रें कबरें जी 1600 कब्रें काफी ज्यादा अमाउंट होती है अरे तेरी खैर हो गई ये देखिए जी बिल्ली गई है यार वो देखो पहली बात तो भाई ये ओपन है उसके बाद फिर अंदर बिल्ली बैठी हुई है बागो, आगे बागो। ये देखे स्टैचू अगर आपको दिख रहा है यार क्यों लेकिन यानी कि क्यों से मुराद यार क्यों डरा रहे हो क्यों डरा रहे हो यानी कि इतना उसको वैसे ही बनाया हुआ है कि भैया आ जाओ जरा करीब आओ हमारे हम आपको बताते हैं हम कितने उसको मेरा लगता है इसी मकसद से बनाया गया इसको अच्छा आगे आ जाए मुझे कुछ और घर भी दिख रहे हैं घर से मुराद के छोटे छोटे से बने हुए टोम इसको क्या वर्ड होते हैं मुझे वर्ड याद नहीं आ रहा यानी कि उसको ऐसे बनाया हुआ है कि कबर जैसे यहाँ पर बारिश होती है काफ़ी ज़्यादा तूफान वगैरह आते हैं तो वो ख़राब ना हो ये देखें ये इसका तो डोर भी ओपन है यार मैं मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हो रहा भाई मुझे वाकई में डर लग रहा है क्योंकि मुझे एक बंदा भी नहीं दिख रहा बहुत डर लग रहा है इस वक्त आप सोचें जरा ये 1858 से ये कब्रिस्तान बना हुआ और बड़ा ही वेल well मेंटेन्ड है यानी कि मैं अभी तक जो कब्रें देख रहा हूँ यहाँ पर बहुत कम है कि जो डैमेज है लेकिन मोस्टली यहाँ पे अब जैसे ये कब्र देखें आप अभी कब से बनी हुई है ये 2002 में दफन हुए थे यहाँ पर और आप इधर कबर देखें यानी यहाँ पे रोज बारिश भी होती है यहाँ पे तूफान भी आते हैं लेकिन आई थिंक इनको ऐसे मेंटेन रखा जाता है या इनकी फैमिली मेंबर्स इनको ऐसा रखते हैं अब यहाँ पे एक और कबर है बड़ी ही खौफनाक सी लग रही है पूरा का पूरा डोर ओपन है उसका बल्कि कबर भी ओपन है यार क्या आप लोगों को चले देख लें ये देखें जी ये ओपन है पूरी की पूरी मुझे आगे जाते हुए डर लग रहा है यार यहाँ पे मैंने एक स्टैचू देखा है मैंने कहा ये भी शेयर करूं अब ऐसे बना के तो और खौफ आएगा कि जो भी यहाँ से गुजरेगा उसको हंड्रेड परसेंट खौफ आएगा ये देखें जरा ये एक यहाँ पे औरत का स्टैचू बना के उसको किसी कबर पे बिठा दिया अब यानी कि अगर आप उसकी शक्ल देख सकते हैं मैं जूम कर रहा हूँ उसकी शक्ल पे इतना खौफ है कि यहाँ पे अगर कोई रात के वक्त आ जाए, हालांकि ये मैं आपको बताऊँ तो 24 घंटे खुला है ये कब्रिस्तान, यार ये देखें, एक और आ गई है, और मैंने देखा था कि यहाँ पे लोग बैठ के पिक्चर्स भी लेते हैं, यानी कि यार आप लोग बैठ के पिक्चर लेंगे इसके साथ, भाई वो कब्र के ऊपर स्टैचू को बिठा दिया है और लोग पिक्चर्स ले रहे होते हैं और मैंने देखा शाम के वक्त भी यहाँ पे कुछ लाइट्स ओपन हुई थी कुछ लोग अपनी टॉर्च लेके यहाँ पे घूम रहे होते हैं नहीं भाई मैं यहाँ पे इस वक्त तकरीबन कोई मेरा ख्याल एक घंटा रह गया मगरब में और वैसे ही यहाँ पे आज बारिश का मौसम है तो देखें जब बारिश का मौसम होता है तो वैसे ही अंधेरा छा जाता है एक बंदा ने देखा एक बंदा नहीं देखा मुझे यहाँ पर सिवाय एंट्रेंस पे जो केयर टेकर थी उसकी अम्ब्रेला लेके घूम रहा हूँ मैं कोई बंदा दिख जाए ना तो मैं उससे बोलूँ यार आप भी मेरी ही जगह लीग में हो शायद वो भी किसी को ढूंढ रहा हो यहां पर ये यह देखें यानी कि इस पे आप देखें जरा मेहनत कितनी है इस पे मेहनत और कितना कितना इसके ऊपर डिटेल से काम हुआ हुआ ये देखें या आई थिंक मैं इसको टच तो नहीं करूंगा लेकिन ये मे बी गोल्ड प्लेटेड हो जितना उसकी खूबसूरती है ये मैंने एक चीज फर्स्ट टाइम देखी है कि कब्र पे लगा हुआ क्यूआर कोड अब ये इसका क्या मतलब है भाई इसको हम करते हैं स्कैन इसको मैंने किया जी स्कैन और ये जिनकी कब्र है उनकी पूरी बायो आ गई भाई यार ये फर्स्ट टाइम देखा है के बड़ा ही इनोवेटिव सा आइडिया वैसे तो ये शायद होता है। मैंने फर्स्ट टाइम देखा है कि किसी की कबर पे क्यूआर कोड लगा हुआ है मैंने स्कैन किया तो उनकी पूरी बायो खुल गई आगे खुल नहीं रही लिंक्स नहीं खुल रही उनकी हालांकि मेरा इंटरनेट तो चल रहा है ये बंदा है भाई बंदा है कि बंदी है इसकी कबर है ये पूरी बायो इसकी यहाँ पे सारी लिंक्स आ रही हैं लेकिन कुछ ओपन नहीं हो रहा बड़ी ही हैरत अंगेज बात है आगे चलते हैं भाई एक भाई साहब की यहाँ पर पिक्चर लगाई हुई है मैं भी ये यही हूँ जो अंदर रेस्ट कर रहे हैं यहाँ पे और ये ये वगैरह बने हुए हैं देखें जी यहाँ पे डोर ओपन किया हुआ है यार दोर की ओपन करके डरा रहे होते हो भाई डोर की ओपन किया हुआ है ओपन है भाई मैं ऊपर नहीं चढ़ रहा लेकिन मैं आप लोगों को यहीं से दिखा रहा हूँ बिल्कुल ही खाली है लेकिन डोर ओपन करके क्यों डराते हो यार यहाँ पे एक और मुझे ये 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 देखें प्रॉपर मुझे लग रहा है है। कि कोई होटल इतना इसको अच्छा कंस्ट्रक्ट किया हुआ है लिटरली लग रहा है कि ये कोई होटल है अंदर क्या हो रहा है अंदर तो खैर मुझे खुद नहीं दिख रहा तो कैमरे को भी नहीं दिखेगा अच्छा यहाँ पे कोई मुस्लिम कब्र भी दिखी है मुझे ये देखें जरा Familia Abdullah. I don't know, ये मुस्लिम, के मुस्लिम नेम तो लग रहा है ये लेकिन आगे फिर ये ब्राजीलियन नेम लग रहे हैं मुझे अब्दुल्ला। ये ये है जी मुस्लिम नेम नबी असद अब्दुल्ला तो ये मुझे पहली कबर देखी है कि जो मुझे लग रहा है कि मुस्लिम्स की है अब अल्लाह बेहतर जानता है लेकिन यहाँ पे जो मोस्टली कबर्स हैं वो उनके ऊपर क्रॉस लगा हुआ है जैसे कि ये देखें क्रॉस कबर्स यानी कि मैं आप लोगों को यहां का एक्सपीरियंस इसलिए कराना चाह रहा हूं कि इनका कल्चर है ये देखें इनका कल्चर इनकी हिस्ट्री यहाँ पे दफन हुई हुई है अब ये यानी कि मैं खुद फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस कर रहा हूं तो मैंने सोचा कि आप लोगों को भी ये चीज दिखाई जाए कि यहाँ पे दफन कैसे किया जाता है और फिर ये जो छोटी छोटी ये जो बिल्डिंग्स बना रहे हैं यहाँ पर उसका भी कोई ना कोई मकसद है कि इनकी स्पिरिट एक उसको अच्छी रेस्टिंग प्लेस मिल सके इनका ये मानना जो मैंने रिसर्च किया है बाकी ये लोग ज्यादा बेहतर जानते हैं एक और कबर का डोर ओपन हुआ हुआ ये देखेगा कितनी प्यारी बिल्डिंग है बिल्डिंग ही कहूंगा मैं इसको क्योंकि जो उसका साइज है अंदर जी ये आप लोगों को कुछ दिख रहा है तो एम है और वो नीचे कबर अगर आपको दिख रही है ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये अंडरटेकर का घर है ये नहीं ये जो अभी गई है ये मेरे पीछे अंडरटेकर जो उसको वो नहीं समझेगा जो डब्ल्यूब्ल्यू का रेसलर है अंडरटेकर उसे कहते हैं कि जो आ, मुर्दों को दफनाता है तो ये उसका घर है और ये कब्रिस्तान के बीच में बना हुआ है यानी कि आप देखें ये मैं कब्रिस्तान में खड़ा हूँ इस वक्त ये उसके बीच में बना हुआ है और ये मैंने मालूम किया इन्हीं से ही ये कैमरे के सामने नहीं आना चाह रहे थे तो उन्होंने कहा यहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं इनकी ये दो हैं अंडरटेकर इनकी शिफ्ट चेंज होती हैं सोचें ज़रा आप सोचें जरा इमेजिन करें कि आप ये आपका घर है सही है और ये लाइन से सारी की सारी बनी हुई हैं कब्रें ये लाइन से आप इसके बीच में कैसे रह सकते हैं

कोई पॉजिटिव या कोई नेगेटिव बात है इसमें तो कमेंट सेक्शन में शेयर करेगा काली बिल्ली काली बिल्ली भाई आज तो मुझसे दूर रहो यार आज दूर रहो मुझसे वैसे यहाँ पे कोई नहीं है आज यार और तुम फिर मेरे सामने आ गई यार यहाँ पर मुझे बाकी में बहुत डर लग रहा है मैं जल्दी जल्दी यार ये क्या पड़ा हुआ है यार ये पूरे का पूरा मेरा रास्ता ब्लॉक हुआ है इस दरख्त ने तो बात खेल करे तो भाई मुझे आगे निकलना है यार आई डोंट नो इफ इट्स अ साइन और समथिंग भाई मैं एंड की तरफ भाग रहा हूँ कि जहाँ से मैंने एंट्रेंस से मैं आया था मैं उस तरफ जल्दी जल्दी जाने की कोशिश कर रहा हूँ यार बड़ी अजीब सी स्मेल आ रही है यहाँ से मुझे बड़ी अजीब सी अभी मैं यहाँ से पीछे से गुजर रहा था दोबारा से गुजरता हूँ और देखता हूँ कि एग्जैक्टली exactly स्मेल आ कहाँ से रही है कुछ यहां से आ रही बड़ी अजीब सी स्मेल मे बी अभी ये बारिश की वजह से है। या यू नेवर नो कब्रिस्तान है कुछ भी कहा नहीं जा सकता इसके बारे में लेकिन पीछे बहुत ही अजीब सी स्मेल आ रही थी यानी कि मैं डिफाइन नहीं कर सकता उस स्मेल को मैंने फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस किया ऐसी स्मेल जी तो ये था हमारा आज का ब्लॉग उम्मीद है आप लोगों को पसंद तो खैर नहीं बोलूंगा आई होप आप लोगों ने इसको अच्छा से एक्सपीरियंस किया होगा मेरे साथ इन इसी तरीके से और भी जगहों पर जाओ जहाँ जहाँ मैं विजिट करता जाऊँगा आप लोगों को वो वो जगहें जो है ना दिखाता जाऊँगा कैमरे की आँख से और होपफुली uh, आप लोग भी उसको इंजॉय करेंगे चैनल को सपोर्ट करने के लिए काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिएगा लाइक और शेयर भी कर दिया करें और कमेंट सेक्शन में कुछ ना कुछ बताते रहा करें इस वीडियो के बारे में या किसी और वीडियो के बारे में इंशाल्लाह बहुत ही जल्द मिलेंगे किसी और वीडियो में तब तक ले टेक केयर अल्लाह हाफिज